भाई 3 ऐसे बर्ड जिनकी आवाज सुनने के बाद लिटरली तुम्हारी भी फट जाएगी दिमाग। और लास्ट वाला तो मिस ही मत कर देना। सबसे पहले सुबिल जब अपना मुंह खोलता है तो ऐसा लगता है कि कोई AK-47 चला रहा है। AK-47। नेक्स्ट लाफिंग काबूरा। इस बर्ड की आवाज कुछ अजीब सी है क्योंकि जब ये बोलता है तो ऐसा लगता है कि कोई चुड़ैल हंस रही है। नेक्स्ट लून। अगर कोई इंसान इसकी आवाज रात के टाइम जंगल में सुन ले तो सच बोल रहा हूँ उसकी वहीं पे निकल जाएगी। अरे पसीना यार। वैसे कमेंट्स में यस और नो लिख कर बताओ कि इन तीनों बर्ड्स में से आपने किसकी आवाज सुनी है।